कौन सा मोटर लगा रहे हो अभी तुम? ये ड्रिल मोटर ये लगा। कौन सा मोटर है? ड्रायर मोटर। ड्रायर मोटर, ये सुखाने वाला काम करता है ना? सुखाता है ये मोटर। इसका जल गया था, मेरे पहला मोटर पुराना मोटर था। हाँ अच्छा। मोटर जल गया था। हाँ तो अभी इसको हम हटा के नया मोटर लगा रहे हैं। तो मतलब इसमें जो पानी जा रही है वजह से लगता जला ना ये? पानी चला गया था, इसका बफर होता है, ये बफर फट गया था। दिखाओ। ये बफर फट गया था जिसकी वजह से पानी अच्छा। चला गया इसमें। अच्छा, तो अभी हम लोग बफर और मोटर दोनों चीज़ चेंज कर रहे हैं। तो उसके बाद ये बफर भी चेंज करना पड़ेगा? जी जी, बफर भी चेंज करना पड़ेगा। बफर चेंज करना बहुत ज़रूरी है। अगर बफर चेंज नहीं करेंगे हम हाँ। और मोटर लगा देंगे तो फिर पानी इस पर आके फिर मेरा मोटर जल जाएगा। अच्छा, तो बफर चेंज करना एकदम ज़रूरी है? जी एकदम जरूरी है बफर चेंज करना। अच्छा, अब अगर बफर फटा नहीं है आपका, पुराना हाँ, बफर हाँ। अगर नहीं फटा है ठीक तो है। नहीं चेंज कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर पुराना बफर फट गया है तो बफर चेंज करना जरूरी है। अच्छा, और इसके अंदर और कोई क्या क्या प्रॉब्लम है? और बाकी ये क्या है ये? इसको चेंज जरूरत तो नहीं है? कवर है ये? गियर है ना ये? जी, गियर है। अच्छा, ब्रेक। ब्रेक है ये। हाँ अगर ढक्कन ऊपर से उठाएंगे हाँ, तो ये तो मेरा मोटर रुक जाएगा। अच्छा, जी, ब्रेक है। मगर सडनली तो नहीं रुकना चाहिए ना? जब टाइमर सेट हो गया तो टाइमिंग के पूरा टाइम होने के बाद ही अगर नहीं, ये अगर इसका ऊपर का ढक्कन हम उठाएंगे हाँ। जैसे उठाएंगे वैसे रुक जाएगा ये सडनली। तो ऐसा रोकना ठीक नहीं रहता है कि रोक सकते हैं? नहीं, रोक सकते हैं। क्या है कि बच्चा लोग क्या होता है, घर का बच्चा उच्चा ढक्कन आके उठा देता है, ये वाला जो है स्पीड में घूमता है। हाँ हाँ, तो बच्चा अगर उठा देगा, हाथ डाल तो ऐसा देगा कोई प्रॉब्लम नहीं है ना? जी, इसको सडनली उठा सकते हैं, अच्छा अच्छा, कोई दिक्कत नहीं। तो अब ये आप वो मोटर हो गया ड्रायर के लिए, और ये मोटर स्पिन के लिए हो गया, ये वॉश के लिए हो गया। अच्छा, ये एंटी क्लॉक दोनों घूमता है ना? जी, दोनों घूमते हैं। अच्छा, तो इसमें क्या है? बेल्ट कहाँ है इसका? बेल्ट बेल्ट इसका इसमें मेरा इसमें बेल्ट रखा हुआ है। अभी इसको हम पूरा खोल दिए, पूरा सर्विस अच्छा, कर रहे थे। पूरा सर्विस खोल के? पूरा खोल के इसको हम सर्विस कर रहे थे पूरा अंदर। इतना बढ़िया सर्विस दो, कस्टमर को दोबारा बुलाएगा ही नहीं वो, हैं? बहुत बढ़िया, अच्छा काम कर रहे हो। अच्छा, पूरा वायरिंग सब इसका पूरा सब अलग कर दिए थे। वायरिंग करने में कोई दिक्कत तो नहीं होता है ना? कोई दिक्कत नहीं है, इजी हो जाएगा। चलो बहुत अच्छा, ठीक है, ओके, करो फिटिंग करो, है ना? जी।